हाय दोस्तों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ कि आप अच्छे हों, खुश हों, स्वस्थ हों। और मैं तो प्रार्थना करूँगी भगवान से कि आप सब खुश रहें। और मैं आपको लता दीदी का एक सॉन्ग सुनाती हूँ, अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपको लता दीदी का एक सॉन्ग सुनाती हूँ। मैं तेरे इश्क में मर ना जाऊं कहीं, तू मुझे आज़माने की कोशिश न कर। मैं तेरे इश्क में मर ना जाऊं कहीं, तू मुझे आज़माने की कोशिश न कर। मैं तेरे इश्क में शौक से तो मेरा इम्तिहान ले, शौक से तो मेरा इम्तिहान ले। तेरे कदमों पे रख दी है जान ले। बेकदर बेखबर मान जा, जिद न कर तोड़ कर दिल मेरा। है मेरे हमनसीब, मुझसे नजरें चुराने की कोशिश न कर। मैं तेरे इश्क में मर ना जाऊं कहीं, तू मुझे आज़माने की कोशिश न कर। मैं तेरे इश्क में। देखिए दोस्तों, मैं ये तो नहीं कह सकती कि मेरी ज़्यादा अच्छी आवाज़ है, फिर भी मैं आपसे ये कहूँगी कि जैसा भी है, जैसा मुझे आता है मैं गाने की कोशिश करती हूँ। लेकिन मैं आपसे यही दुआ करूँगी कि जितनी भी लड़कियाँ इतनी मेहनत कर रही हैं, प्लीज़ उन्हें आगे पहुँचाएँ और बहुत से ज़्यादा मदद करें।